अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और नाज़रीन, हम बना रहे हैं ये काढ़ा सर्दी ज़ुकाम के लिए, क्योंकि आजकल ठंड बढ़ गई है और ज़ाहिर है सर्दी ज़ुकाम जो है, नज़ला खांसी ये आम हो चुका है, आम है इस वक्त। तो ज़्यादातर लोगों को, तो मैं दवाई से ज़्यादा इस पर बिलीव करती हूँ। मैं काढ़ा बनाती हूँ। तो ये मैंने लिए हैं, ये थोड़े से तुलसी के पत्ते लाई हूँ, क्योंकि छोटे हैं तुलसी के पत्ते, तो इसलिए मैंने ज़्यादा तोड़ लिए हैं। 4-5 मैंने अमरूद के पत्ते सुखा कर रख लिए थे। और ये मैंने इतना बड़ा टुकड़ा ये अदरक का लिया है। और ये 5-6 मैंने ये वाइट पेपर ले लिया है, दखनी मिर्च। और तीन ये मैंने लौंग ले ली हैं। और ये 1/4 टीस्पून नमक लिया है। और ये 1 लीटर पानी है, इसमें हम डाल के ये सब उबालेंगे। और ये मैंने पत्ते डाल दिए तुलसी के, और ये अमरूद के पत्ते हैं। बाकी ये सब चीज़ मैं अभी मैं जिस में कूट के डालती हूँ। तो ये हम सब इसमें डाल देंगे कूट के। ये नमक भी डाल देंगे। और अगर थोड़ी बहुत बुखार की हरारत है तो आप इसमें गिलोय के पत्ते भी डाल सकते हैं, या टहनी को चल के भी डाल सकते हैं। दो 3 दिन अगर आप ये काढ़ा पिएंगे तो खांसी बहुत जल्दी सही हो जाएगी। रात को पी के सोना है, और इसको पीने के बाद ना कुछ खाना है ना पानी पीना है। इसको पी के सो जाना है, सुबह ही नहार मुँह पीना है। तो ये 2 टाइम चल जाएगा। ये पानी खोलने लगा है। नमक हमें कम लग रहा है, तो इतना हमने नमक पहले लिया था, थोड़ा सा प्लेट में भी चिपक गया, तो ये हम नमक बाद में और डाल दें। अमरूद के पत्ते, तुलसी के पत्ते, ये दखनी मिर्च, लौंग, ये बहुत फ़ायदा देती हैं खांसी में। अगर आपके यहाँ किसी को खांसी है तो खांसी में आप पिला के देखें, इंशाल्लाह सुकून मिलेगा। इसको थोड़ी देर हम 10-15 मिनट इसी तरीके से खोलने देंगे। आप देखें पानी खूब खोलने लगा है। देखिए तुलसी के पत्ते भी हरे हरे दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें हमारा ये नमक है, ये वाला हमने ½ टीस्पून नमक हो चुका है, क्योंकि 1/4 टीस्पून हमने पहले डाला था, 1/4 टीस्पून बाद में डाला। तो अब ज़रा नमक का टेस्ट सही आया इसमें। और ये 1 लीटर पानी है। और देखिए कलर भी चेंज होने लगा है इसका। मुझे तो पीने में अच्छा लगता है, लेकिन बच्चे नहीं पीते। मुझे खांसी होती है तो मैं दवाई नहीं लेती हूँ, मैं यही काढ़ा बना के पीती हूँ। और 2-4 बार काढ़ा बना के पीती हूँ तो मेरी खांसी अल्लाह के शुक्र से सही हो जाती है बिल्कुल। इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना आपको भी इसकी रेसिपी बताई जाए, ताकि आप भी फ़ायदा उठा सकें। देखिए 10-15 मिनट हो चुके हैं इसको, तो मैं अपने गैस के फ्लेम को बंद करती हूँ। देखिए कलर भी इसका बदल चुका है। तो नाज़रीन, हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। आप देखिए हमने थोड़ी सी भाप निकाल दी है। अब हम इसको गिलास में, अब इसको आपको गरम ही गरम पीना है, ताकि गले को सिखाई लगे। बस सिर्फ जैसे चाय पीते हैं, बस चाय की तरह आपको पीना है।
बस हल्की सी भाप निकाल दी हमने। तो इसको जब हम पियेंगे हमारे गले को शिकायत मिलेगी, तो आप यकीन माने बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। आप बना के देखें, अगर खांसी है तो आप देखेंगे आपको ये बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। आप बना कर पिएँ और घर में बच्चों को भी पिलाएं, जो लोग हैं उनको भी पिलाएं। तो गाइस एक स्टेप ये है, हमने ये अमरूद काट लिए हैं और इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा ये नमक छिड़क देंगे और इसके भुनने के बाद हम दखनी मिर्चें छिड़केंगे। और हम इसको ओवन में रख देंगे। ये है, ये हमने ओवन में इनको अमरूद को भून लिया है काट कर, और इसमें हमने नमक डालकर भूना था, नमक डाल दिया था। अब ये है दखनी मिर्च, ये वाइट पेपर पिसा हुआ है, तो हम थोड़ा थोड़ा सा इसमें ये छिड़क देंगे। दखनी मिर्च जो है खांसी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है, तो इन चीज़ों में दखनी मिर्च आप ज़रूर शामिल करें। तो ये हमने नमक तो हमने इसमें पहले ही डाल दिया था, इसमें अब दखनी मिर्च भी डाल दी है। तो ये भी रात को सोते टाइम खाना है, आप खा के सोइए। इसमें इसके बाद कुछ भी नहीं लेना है, जैसे इन चीज़ों में कुछ नहीं लेना है, तो ऐसे ही इसके बाद कुछ नहीं लेना है, तो आपकी खांसी को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो नाज़रीन हमारा ये तीसरा स्टेप है, ये है इसका। तो हमने कुछ तुलसी के पत्ते ले लिए हैं और ये अदरक का टुकड़ा लिया है, छिलका समेत लेना है हमें। और ये हमने 1/4 टीस्पून हमने लिए है कलौंजी, और 6 हमने जो है ये वाइट पेपर लिया है, दखनी मिर्च 4 ये काली मिर्च ली है, 2 लौंग ली हैं, और 2 टीस्पून ये वाला भरकर हमने शहद ले लिया है। तो हम इसको पीसते हैं पहले, फिर शहद में मिलाते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। देखिए ये हमने पीस लिया है, ये सूख गया, और ये हमारा शहद है। तो ये सारी जो चटनी पिसी है ये सब इसमें डाल देंगे। और इसको मिक्स कर देंगे। तो ये हमें रात को सोते टाइम इसको आधा चम्मच चाटनी है, आधा चम्मच इसको खाली मतलब जीभ पर रख लेनी है, और इसके बाद कुछ नहीं पीना है, ना पानी और ना ही चाय, ना कुछ खाना है, बस इसको लेके और सो जाना है। ये हमें आधा चम्मच कम से कम या फुल चम्मच ये ले लेनी है। तो तीसरा, तो गाइस ये हमने ये तीनों चीज़ें आपको दिखाई खांसी के लिए। ये पीना है, पीने में सही लगता है, इतना ज़्यादा ख़राब नहीं लगता है। अगर आप ये नहीं पी सकते हैं काढ़ा, तो आप ये बहुत टेस्टी लगता है। और ये अमरूद तो अच्छे ही लगते हैं ज़ाहिर है। तो ये सर्दी में आप ये यूज़ कीजिए, खाइए, ये पीजिए, अमरूद खा के सोइए, इंशाल्लाह खांसी को सबको आराम मिलेगा बहुत ज़्यादा। और गले में जो खिचखिच होती है, गले में ख़राश होती है, उसको भी बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। तो गाइज़ हमारी रेसिपी कैसी लगी आप बताइए हमें, और फिर मिलते हैं हम नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।